हेलो गाइज, नमस्कार। मैं हूं दिनेश, आप देख रहे हैं डीएसएम एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे रेकोल्ड के 1 लीटर इंस्टेंट वाटर हीटर की। तो देखते हैं क्या कुछ मिलता है बॉक्स में। तो दोस्तों जैसे कि आप बॉक्स को देख रहे हैं, बॉक्स के ऊपर रेकोल्ड की ब्रांडिंग की हुई है, साथ में ये इंस्ट्रक्शन दिए हुए जो भी है। दोस्तों 1 लीटर का ये वाटर हीटर है, वाइट कलर का है, 4.5 किलोवाट का है। तो देखते हैं इस बॉक्स में क्या कुछ मिलता है, क्या कुछ नहीं मिलता है। वीडियो को पूरा देखिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके पास वाला बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।